वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम। हवा के दोष पर सरहदों की कैसे आजाद, आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादिम पादरी नोबल सैमुअल बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से आपकी खिदमत हाजिर है और सलाम पेश करता है। सर्दी जी हाँ कुछ कम हुई है। आज मौसम बहुत खूबसूरत है, थोड़ी सी धूप निकली है और लंदन का मौसम जो है थोड़ा सा खुशगवार है। जब मौसम खुशगवार होता है तबीयत भी थोड़ी सी खुशगवार हो जाती है। खुदा का शुक्र अदा करते हैं खुदा की मेहरबानी के लिए, खुदा के फजल, खुदा के तर्स के लिए कि उसने हमें जिंदों की जमीन पर रखा। वो लोग जो आज इस दुनिया में नहीं हैं, हम हर किसी उनसे बेहतर नहीं हैं। ये खुदा उनकी मेहरबानी है, उसका फजल, उसका तर्स है कि वो हमें जिंदगी की सांसें बख्शता है। आइए आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं खुदा उनके जिंदा पाक कलाम की तिलावत करते हुए। थोड़ा सा उस पर मेडिटेट करेंगे, ज्ञान ध्यान करेंगे, क्योंकि मैंने चंद दिनों से इस बात को महसूस किया कि जब हम प्रोग्राम को शुरू करते हैं तो हमें कुछ वक्त जो है वो खुदा उनके पाक कलाम पर खामोशी के साथ उस पर ध्यान करने की जरूरत है। जैसे जो बैल है वो जुगाली करता है, च्यू करता है फूड को, इसी तरीके से हमें थोड़ा सा इसको जो है वो देखना है इसके बारे में और गौर करना है कि इसमें मेरे लिए क्या पैगाम है। तो आइए खुदा के पाक कलाम की तरफ बढ़ते हैं। वाइल यू आर टेकिंग योर बाइबल, आई जस्ट वांट टू रिक्वेस्ट माय ब्रदर एंड सिस्टर दोज वाचिंग दिस प्रोग्राम, प्लीज टेक योर बाइबल विद यू एंड इट विल बी सो नाइस इफ यू शेयर दिस a link with your friends, those who are not able to see at the moment, but you can tell them that they can tune in that's this Bible TV Global. Wo hame watch kar sakte hain on that Facebook live and on the Bible TV Global. It's also available on Jadoo Box and Amazon Fire Stick and all the other IPTV boxes. So please share this link with your friends, because this is a kind of evangelism. You can share the word of God through this television with your friends and families. So I'm going to read that Psalm 71 verse 5. The theme of this verse is trust the character of God. The Bible says, "You are my hope, O Lord God. You are my trust from my youth." And the reflection, which is written by Dr. David Jeremiah, it's a beautiful, beautiful reflection. He said that sometimes during trials, we focus so intently on our experience that we forget to focus on God. But the psalmist didn't. Over and over in this psalm, he calls to mind the character and attributes of God, his glory, his power and strength, and his faithfulness. And five times he mentions God's righteousness. The one thing that we must never lose sight of in the midst of our own suffering is the righteousness and goodness of God. It is because of God's inherent goodness that we are able to trust Him in all things. When you are in the middle of trials, everyone will have an opinion or a suggestion or a remedy. And if they are from people you trust, you should consider them. But after all is said and done, there's only one thing that you can put all your trust in, and that is the character of God. Thanks be to God for this wonderful reflection. Before we'll pray, I think it's very important to think about the character of God. You know, sometimes people, they are sending me
the letter, you know, if somebody applied for a job and they are seeking the reference. So they asked me to give the reference of that person. In that reference, I need to write it down about the character of that person, about his behavior and his lifestyle sometime, how he conducts his life in the church, you know. And it is very important because if I will write it down something not suitable for that job, so they will not offer him that job. It is very important to focus upon the character of God. Think about the attributes of God. When you will talk about the character of God, there's so many good things in the character of God. The most important and beautiful thing in the character of God is the love of God. We need to remember the wonderful, wonderful love of God. And if you want to see the picture of the love of God, you can see Jesus Christ. The second thing which is relating to the character of God is the righteousness of God. Righteousness means truth. Jesus said, I'm the way, I'm the truth, I'm the life. So think about God's salvation. That is also part of his character. He's a savior. He's a redeemer. He's love. He's the truth. So these are the attributes and the character of Jesus Christ. So we are learning all these things from his character. We are having his righteousness, his love, his truth. So always try to focus upon the character of God. And if you see Jesus Christ, you can see the character of God. Our ideal, our role model should be our Savior, Lord Jesus Christ. He's a wonderful, wonderful picture and the image of God. He's a perfect image of God. We are carrying the partial attributes and the character of God because God created us in his own image. But Jesus Christ having the full attributes and the character of God. Let us pray. Living God, we understand that we are living in a world where people, they are making the other heroes their ideal, where people are thinking about the character and the attributes of the worldly men and women. They're trying to clone them. They're trying to copy all these people. But we understand that nobody is perfect. You are our hero. You are our ideal. You are our redeemer. We make you our ideal. We focus upon your kindness. We focus upon your truth, righteousness, and love. Heavenly Father, we give you thanks for the peaceful night and for this wonderful brightness of this day. Heavenly Father, please help us that we may glorify your name, because your name is above all names. And there is no other name under the heaven on the earth. The name of Jesus is so precious, so powerful. So give us a wisdom that each and every moment, wherever we are, we may glorify your name. Please help us that we may worship you. We may think about your greatness in this time and in this program. Bless you people. In Jesus' name we ask this. Amen.
But sister, I understand that there are good number of people, those who are watching this program, and their first language is not Urdu or Punjabi. So for the sake of all these, my brother and sister, I'm just allocating a couple of minutes for this devotion and this prayer. So now this is a time for Urdu speaking and the Punjabi speaking audience and viewers that they can worship with us. And I'm going to play a beautiful song from Heston Asian Unit Reform Choir. So aiye hum khudam ki hamdo sana karte hain hum apne bhasha mein apni zuban mein khudam ki hamdo sana karte hain aur aap yakeenan barkat payenge. Aiye khudam ki hamdo tareef kare. Main khudam ka shukr ada karta hu khudam ki meharbani ke liye ki usne hame aise gift aur talent diye hain ki hum milkar khudam ki hamdo sana kar sakte hain. To khudam ki tareef karte hain, khudam ki staish karte hain. ਰਬਲੀ ਗਾਓ ਸਭ ਜੋ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਹੋ ਗਾਉਣ ਲਈ ਆਓ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕਿ ਜਬ ਹਮ ਹਮਦੋ ਸਨਾ ਕਰਤੇ ਹੈ ਤੋ ਖੁਦਾਵੰਦ ਤਖਤ ਨਸ਼ੀਂ ਹੋਤਾ ਹੈ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਹਜ਼ਾਰ ਫਿਸ਼ਤਗਾਨ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਖੁਦਾਵੰਦ ਕੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਤੇ ਉਸੇ ਕਦੂਸ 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 ਪੁਕਾਰਤੇ ਹੈ
खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि खुदा ने हमें ये हक बख्शा है कि हम अपने होंठों का फल खुदावन के सामने पेश कर सकते हैं, खुदावन की हमदो सना कर सकते हैं। Have you ever thought that there are so many people in this world, those who are not able to speak? It's a great blessing. I remember two incidents in my life. अब जानते हैं कि मेरा जो इंस्ट्रूमेंट है वो ट्रैम्बोलिन है। मैं हमेशा ट्रैम्बोलिन जो है उसको बड़ी अहमियत देता हूँ। मेरे अभी पास भी पड़ी हुई है, देखिए स्टूडियो में। This is my instrument. But the reason why I have chosen this instrument, because I had 3 major fracture in my right arm. ये 3 fracture थे मेरे हाथ में, मेरा बाजू सूख गया था और डॉक्टर ने कहा कि इसको काट दिया जाएगा, लेकिन खुदावन ने मुझे हील किया। मैं उन दिनों लेफ्ट हैंड से लिखने की प्रैक्टिस किया करता था। जब मैं कंबाइंड मिलिट्री हॉस्पिटल में था तो वहां पर खुदावन ने मुझे हील किया रावलपिंडी में। तो मैं सोचता हूँ कि इसलिए मैं ये ट्रैवलिंग बजाता हूँ, मैं सोचता हूँ कि खुदावन ने मुझे ये कुवत दी है, ये ताकत दी है, अगर मेरा हाथ ना होता तो शायद मैं ना बजा सकता। दूसरा जो वाक्य हुआ कि मैंने 40 से ज्यादा चर्चेज में प्रीच किया ड्यूरिंग माई सेबेटिकल व्हेन आई वाज इन पाकिस्तान। आई वेंट टू पाकिस्तान टू स्पेंड दैट सेबेटिकल। हर 7 साल के बाद पादरी साहिबान को छुट्टी होती है कि वो कहीं भी अपना जो वक्त है सब बसर कर सकते हैं, रिसर्च कर सकते हैं। सो आई हैव चोजन दैट आई विल गो टू पाकिस्तान एंड आई विल स्पेंड माय टाइम ओवर देयर। व्हाइल आई वाज देयर आई बीन इन 40 चर्चेस एंड देयर वाज अ ह्यूज प्रेशर ऑन माय थ्रोट। यू नो आई हैड अ प्रॉब्लम विद माय वोकल कॉर्ड्स। मेरे जो वोकल कॉर्ड्स थे वो बिल्कुल डैमेज हो गए, और जो मेरे चर्च के लोग हैं बाकी भी दोस्त जन को पता है कि मेरी आवाज जो थी बिल्कुल बंद हो गई थी। और उन दिनों में मैं इतना डिप्रेस था, परेशान था, दुखी था। हर दूसरे दिन मुझे हॉस्पिटल जाना पड़ता था और मुझे ये कहा गया कि जी कोई कह जी कैंसर हो गया है, कोई कुछ कहे, और उन्होंने कहा जी आपके गले का ऑपरेशन होगा। तो मैं आप सोच सकते हैं कि देयर वाज अ लार्ज क्राउड व्हेन आई वाज इन पाकिस्तान एंड आई वाज प्रीचिंग एंड सडनली was flat, मेरी आवाज बंद हो गई। और it was so embarrassing and painful कि जब लोग कलाम सुनना चाह रहे हो, आपके पास कलाम सामने पड़ा हो और आप बोल ना सकते हो। But that was a terrible experience God has given me during my ministry कि ये मेरी blessing है, ये मेरा तेरे पे फजल है। अगर खुदावन एक कॉर्ड जो है आपका गले का वदूद जो उसको बंद कर दे तो क्या होगा? Then I realized that my life is not my life. It's a blessing of God. So I'm serving God. मैं अपनी आवाज को, अपने इस गिफ्ट को जो खुदावन ने मुझे दिया है, मैं खुदावन के जलाल के लिए इस्तेमाल करना चाहता हूं ज्यादा से ज्यादा। इसलिए मैंने भाइयों खुदा का शुक्र अदा कीजिए जिसने आपको ये हाथ दिए हैं, जिसने आपको ये आंखें दी हैं, जिसने आपको ये जुबान दी है, ताकत दी है, कुवत दी है कि आप खुदा की हमद करें। सो नेवर एवर क्विट वर्शिपिंग द लिविंग गॉड। उसकी हमद किया करें उठते बैठते चलते फिरते। मैं और मेरे अजीज भाई दोस्त करण नाजिश हम गुजरांवाला से लाहौर जा रहे थे, तो गाड़ी में उन दिन आपको पता है वो दूसरी जो टेप्स होती थी वो थी, तो वो लगाई हुई थी। तो हम जा रहे थे, मोटरवे पे थे, तो उन्होंने वो बंद कर दी टेप। तो मैंने आंखें बंद करके, तो कन सब पीछे बैठे हुए थे, ड्राइवर जो था वो नहीं था, और हाँ नहीं सॉरी करने साहब ड्राइव कर रहे थे, मैं उनके साथ बैठा हुआ था, ड्राइवर नहीं था, तो हम दोनों थे। तो मैं फ्रंट सीट पे था, तो मैंने आंखें बंद की और मैंने गीत गाना शुरू किया। जान मैंने अपनी दी, खून दिया बेशबहा, के पाए जिंदगी और मौत से हो रहा। बहुत खूबसूरत गीत है। मैं सिर्फ इसकी
एक आज जो है वो गाना चाहूंगा। जान मैंने अपनी दी, खून दिया बेशबा, जान मैंने अपनी दी, खून दिया बेशबा, के पाए जिंदगी और मौत से हो रिहा, यूं जान यूं दी तुझे, क्या देता तू मुझे, यूं जान यूं दी तुझे, क्या देता तू मुझे, मैं छोड़ कर खा जला, जमीन पे आया था, मैं छोड़ कर खा जला, जमीन पे आया था, हुआ गरीब तंगहा और दुख उठाया था, यूं मैंने छोड़ा सब, क्या छोड़ता है तू अब, यूं मैंने छोड़ा सब, क्या छोड़ता है तू अब, जान मैंने अपनी दी, खून दिया बेशबहा, के पाए मखलसी और मौत से हो रिहा। जब मैं ये गीत गा रहा था तो कवि साहब ने कहा कि यार आप खामोश रहो, गाते जाए। उन्होंने मुझे कहा कि वाकई खुदा ने हमारे लिए ये सब कुछ किया है, सब कुछ दिया है, हम खुदाओं को क्या देते हैं, शायद वीकली कुछ ऑफरिंग देके, मंथली कुछ देके, हम खुदाओं पर बहुत ज्यादा एहसान करते हैं। उन्होंने कहा कि खुदा ने जो कुछ हमारे लिए कर दिया है उससे ज्यादा कोई कुछ नहीं कर सकता। मैं बहुत दफा अपने भाइयों को, एल्डर साहबान को, जिनको अपना भाई समझता हूँ, दोस्त समझता हूँ, मैं उनको कहता हूँ कि अगर हम थोड़ा सा कोई काम चर्च में कर देते हैं, कुर्सियां लगा देते हैं, अगर सफाई कर देते हैं, तो हम बड़ा प्राउड फील करते हैं, हम इस पे दूसरों को बताते हैं। लेकिन जो खुदा ने हमारे लिए किया है, कील और कांटे हमारे लिए बर्दाश्त किए, पसली में नेजा खाया, क्या ऐसा दुख हम बर्दाश्त कर सकते हैं? हमें कोई कोई बात कहा जाता है तो हम लड़ना शुरू कर देते हैं, झगड़ना शुरू कर देते हैं। लेकिन खुदावन के बारे में हम ये जानते हैं कि ना वो गाली खा के किसी को गाली देता था, ना किसी को धमकाने किसी को धमकाता था। क्राइस्ट लाइक करेक्टर। अजीजो, कोशिश करें कि जितना भी आप दूसरों के साथ प्यार कर सकते हैं, भलाई कर सकते हैं, खुदावन से प्यार कर सकते हैं, जरूर कीजिए। खुदावन आपको बरकत दे। आइए खुदावन का पाक कलाम सुनते हैं। यशायाह नबी का सहीफा, उसका पहला बाब, उसकी 2-9 द बुक ऑफ यशायाह, चैप्टर 1:2-9। खुदा का पाक कलाम सुनिए। सुने आसमान और कान लगाए आए जमीन कि खुदावंद यूं फरमाता है कि मैंने लड़कों को पाला और पोसा, पर उन्होंने मुझसे
सरकशी की। बैल अपने मालिक को पहचानता है और गधा अपने साहब की चरनी को, लेकिन बनी इसराइल नहीं जानते। मेरे लोग कुछ नहीं सोचते। आह, खताकार ग्रो, बद किरदारी से लदी हुई कौम, बद किरदारों की नस्ल, मकार औलाद जिन्होंने खुदावन को तर किया, इसराइल के कदूस को हकीर जाना और गुमराह व बरगश्ता हो गए। तुम क्यों ज्यादा बगावत करके और मार खाओगे? तमाम सर बीमार है और दिल बिल्कुल सुस्त है। तलवे से लेकर चांदी तक उसमें कहीं सेहत नहीं, फक्त जख्म और चोट और सड़े हुए घाव ही हैं, जो ना दबाए गए, ना बांधे गए, ना तेल से नरम किए गए। तुम्हारा मुल्क उजाड़ है, तुम्हारी बस्तियां जल गईं, परदेसी तुम्हारी जमीन को तुम्हारे सामने निगलते हैं। वो वीरान है, गोया उसे अजनबी लोगों ने उजाड़ा है, और सय्यून की बेटी छोड़ दी गई है, जैसी झोंपड़ी ताकिस्तान में और छप्पर केकड़ी के खेत में, यूं शहर की मानन जो मासूर हो गया हो। अगर रब अल्फाज हमारा थोड़ा सा बकिया बाकी ना छोड़ता, तो हम सदूम की मिसल और अमूरा की मानंद हो जाते। इसके साथ ही मैं एक और वेद खुदाम के पाक कलामे से तलावत करना चाहूंगा। पहला करिन्थियों खत, उसका पहला बाब, फर्स्ट करिन्थियों चैप्टर 1:10। खुदाम का कलाम सुनिए, फर्स्ट करिन्थियों चैप्टर 1:10। अब आए भाइयों, यीशु मसीह जो हमारा खुदावंद है, उसके नाम के वसीले से मैं तुमसे इल्तमास करता हूं कि सब एक ही बात कहो और तुम में तफरके ना हो, बल्कि बहम यक दिल और यक राय होकर कामल बने रहो। क्योंकि भाई, तुम्हारी निस्बत मुझे खिलवे के घर वालों से मालूम है कि तुम में झगड़े हो रहे हैं। मेरा ये मतलब है कि तुम में कोई तो अपने आप को पालूस का कहता है, कोई अपलूस का, कोई कैफा का, कोई मसीह का। क्या मसीह भट गया? क्या पालूस तुम्हारी खातिर मसलूब हुआ? या तुमने पालूस के नाम पर बपतिस्मा लिया? खुदा का शुक्र करता हूं कि क्रिसमस और गिफ्ट के सिवा मैंने तुम्हें से किसी को बपतिस्मा नहीं दिया, ताकि कोई ये ना कहे कि तुमने मेरे नाम पर बपतिस्मा लिया। हां, स्तिफनास के खानदान को मैंने बपतिस्मा दिया, बाकी नहीं जानता कि मैंने किसी और को बपतिस्मा दिया हो, क्योंकि मसीह ने मुझे बपतिस्मा देने को नहीं भेजा, बल्कि खुशखबरी सुनाने को, वो भी कलाम की हिकमत से नहीं, ताकि मसीह की सलीब बेतासीर ना हो। खुदा के पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदा की बरकत हो। आमीन। अजीजो, आइए हम दुआ मांगे। खुदावन आ खुदा, तेरा शुक्र करते हैं तेरे खूबसूरत कलाम के लिए, जो हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। मिन्नत करते हैं पाक खुदा कि अपने पाक रूह के जरिए हमसे हम कलाम हो, हमें बड़ी बरकत देना, यीशु के बाबरकत नाम में, आमीन। करिन्थस की कलीसिया, पालूस ने तीन बड़े बिशारती सफर किए, और जब वो करिन्थस की कलीसिया को उसने कायम किया, तो हमें थोड़ा सा इस कलीसिया के बारे में जानने की जरूरत है। मौजूदा यूनान, उसका जो दारुल हुकूमत था एथेंस, उसके करीब ये खूबसूरत जगह करिन्थस वहां पर मौजूद था।
क्रंथस की कलीसिया बहुत खूबसूरत कलीसिया थी, बहुत अमीर कलीसिया थी, ना सिर्फ माली लिहाज से बल्कि रूहानी लिहाज से भी। वहां पर मौजात होते थे, लोग गैर जबाने बोलते थे। इसका जो सबूत हमें मिलता है वो जो मोहब्बत की अंजील है, पहला क्रंथी उसका 13 बाब, उसमें हम इस बात को देखते हैं। खुदा का बंदा पौलुस रसूल क्रंथिस की कलीसिया को जब ये लिखता है कि अगर मैं आदमियों और फरिश्तों की जबाने बोलूं और मोहब्बत ना रखूं तो मैं ठनठनाता भी तो झनझनाती जांच हूं, अगर मुझे कुल इल्म की वाकफियत हो कि मेरा इल्म यहां तक कामिल हो कि पहाड़ों को हटा दूं तो मोहब्बत ना रखूं तो कुछ फायदा नहीं। ग्रीक नॉलेज जो था वो अरूज पे था, ग्रीक फिलॉसफी अरूज पर थी, और वहां पर दो तरह के जो स्कूल ऑफ थॉट थे उनमें एक मकतबा फिक्र जो था वो फिलॉसफी पे, ह्यूमन विजडम पे बहुत ज्यादा रिलाय करते थे, और वो ये सोचते थे कि इंसानी हिकमत से जो वर्ल्डली विजडम है इसकी वजह से हम अपनी जिंदगी को बेहतर बना सकते हैं। दूसरा एक जो तबका था ह्यूमनिस्ट, वो ये कहते थे कि आप इंसानों से प्यार करके, चैरिटी करके, खैरात करके, अच्छे काम करके, यू कैन विन द फेवर ऑफ गॉड एंड गॉडेस। वहां पर मंदिर थे, एक ट्रेड सेंटर था, बहुत ही अमीर ये शहर था। ऐसे माहौल में, ऐसे हालात में वहां पर जो मसीही थे उनका रवैया कैसा था? अगर हम अपने इस कॉन्टेम्प्रेरी एनवायरमेंट को देखें तो ये किसी तरह भी उस कलीसिया से मुख्तलिफ नहीं है। लॉट ऑफ मनी, वंडरफुल नॉलेज, लोग बहुत पढ़ लिख गए हैं, बहुत ज्यादा इल्म उनके पास आ गया है, बहुत ज्यादा रुपया पैसा आ गया है, और अगर मैं मेडिटेशन की या रिचुअल्स की बात करूं, मजहबी रियाजत की बात करूं, यू कैन सी हाउ पीपल दे कंडक्ट देयर लाइव्स, बिकॉज आई एम टॉकिंग टू द वाइडर कम्युनिटी, नॉट ओनली इन यूके बट इन इंडिया एंड पाकिस्तान एंड थ्रू द वर्ल्ड। पर्टिकुलरली यू विल गो एंड सी द सिचुएशन in subcontinent, in India and Pakistan. Church is growing, no doubt in that. People are becoming very influential. मुझे याद है कि जब हम अपने चर्च जाया करते थे राजा बाजार में, तो उस वक्त जो बाहर जो ग्राउंड है चर्च के, हार्डली वहां पर कोई गाड़ी होती थी, शायद इक्का दुक्का गाड़ी होती हो, क्योंकि हमारा वहां पर संडे स्कूल होता था, बेंच लगे होते थे फर्स्ट यूपी चर्च राजा बाजार में, तो हार्डली कोई गाड़ी हम देखते थे, और जो जिनके पास थी भी वो बाहर खड़ी करते थे, क्योंकि हमारा ड्राइविंग स्कूल था तो हम जब गाड़ी में कई बार जाना था तो बाहर अलाउड नहीं था अंदर गाड़ी लेके जाना। ऐसे माहौल में गुर्बत थी, लोगों के पास अच्छा लिबास नहीं होता था, रुपया पैसा नहीं था, बट विद द पैसेज ऑफ टाइम People are becoming rich. अभी मैं जब last time जब मैं गया तो मैंने देखा कि वहां पर अंदर जगह नहीं थी गाड़ियों की, इतने लोग नहीं थे, इतनी गाड़ियां थी। हमारे बच्चे पढ़ लिख गए हैं, by the grace of God, praise the Lord, अच्छी डिग्रियां उन्होंने ले ली हैं, but there is a spiritual pollution, रूहानी आलूदगी है, बेरारवी है। और यही हाल उस
ابتدائی کلیسیا میں تھا, کرنتھس کی کلیسیا میں. With that pain, Paul is writing to these people. کیا روحانی وہاں پر آلودگی تھی. Nowadays people are dying with the sickness in this world due to this coronavirus. We are very much concerned and worried about this disease. ہم اس پینڈیمک کے بارے بہت worried ہیں. Throughout the world is sick with this pandemic. ہم اس کے بارے میں بہت فکر مند ہیں. But what about the spiritual sickness, illness? یہ جو روحانی بیماری ہے معاشرے میں, اس کے بارے میں ہمارا کیا خیال ہے؟ ہم خدا کے پاک کلام میں اس بات کو دیکھتے ہیں. یسایا نے بڑی خوبصورت تصویر کشی کی ہے. بنی اسرائیل کے بارے میں وہ لکھتا ہے, یسایا کا مطلب ہے نجات یہوہ کی طرف سے ہے. سلویشن کم فروم یہوے, یہوہ خدا کی طرف سے یہ نجات ہے. بٹ دا پیپل ایٹ دیٹ ٹائم دے ور ناٹ ریلائنگ اپون گاڈ, دے ور ناٹ ریلائنگ اپون ہز سلویشن, ہز ریڈیمپشن. آل دا اسرائیلائٹس دے ور سو سٹربن, سٹیف نیک. کہتا کہ میں نے لڑکوں کو پالا اور پوسا پر انہوں نے مجھ سے سرکشی کی. ریبیلیس ایٹیٹیوڈ, سرکش ہونا. بیل اپنے مالک کو پہچان کر, گدا اپنے صاحب کی چرنی کو, لیکن بنی اسرائیل نہیں سوچتے, نہیں جانتے, میرے لوگ کچھ نہیں سوچتے. پچھلے دن ایک کامیڈین مولوی صاحب ہیں, وہ بتا رہے تھے, کہنے لگے کہ وہ دیکھیں, وہ بائبل پڑھتے ہیں لیکن اس کو پتہ نہیں کیسے وہ ٹویسٹ کر کے وہ بتاتے ہیں ان چیزوں کو. تو کہتے ہیں کہ دیکھیں, جب گاؤں میں جو گدا ہوتا ہے, تو جب وہ کھیتوں میں جو کام کر رہے ہوتے ہیں, وہ وہاں پر اپنے کام کاج میں مصروف ہوتے ہیں, تو وہ اس پہ جو چارہ ہے وہ اس پہ لاد دیتے ہیں, وہ جو پٹھے پا دیتے ہیں وہ دیتے ہیں, چل بھائی, تو وہ وہاں سے چارہ کاٹ کے گدے کے اوپر لاد دیتے ہیں, اور گدا بےچارا سر جھکائے چپ کر کے تو اپنی چرنی کے پاس آ جاتا ہے, اپنے گھر پہنچ جاتا ہے جہاں پر اس کا گھر ہوتا ہے, اس ذمہ دار کا. تو گدا جو ہے وہ پہچانتا ہے, وہ اپنے گھر کو پہچانتا ہے. میں سوچا تھا کہ یار دیکھو یہ بائبل کو کیسے پیش کر رہا ہے. تو وہ در حقیقت بات ایک لحاظ سے وہ ٹھیک کر رہے تھے کہ دیکھو جو ایک گدا ہے وہ اپنے گھر کو پہچانتا ہے, اور ہم لوگ جو ہیں وہ خدا کو نہیں پہچانتے. تو میں سوچا تھا کہ دیکھیں یہ مولوی صاحبان جو ہیں یہ بائبل کو پڑھتے ہیں لیکن اپنے انداز میں جو ہے وہ پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یسایا جو ہے وہ بنی اسرائیل کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ یہ سرکش ہے. یو کین سی دا ایٹیٹیوڈ آف دا پیپل آف گاڈ. گاڈ سیو دم, گاڈ سیٹ دم فری فروم دا سلیوری وین دے ور ان ایجپٹ. گاڈ واز پرووائڈنگ دم آل سارٹ آف دا بلیسنگز وین دے ان دا ولڈرنس. دے ور انجوائنگ دا فریش واٹر, دے ور انجوائنگ دا مانا, دا فوڈ فرام ہیون. You can see the picture of the providence God in that wilderness where there was no such things. They were not working anymore, but they were enjoying all these things. خداون دکھی ہوتا ہے. خداون کہتا ہے کہ یہ خطا کار گروہ ہے, بد کرداری سے لدی ہوئی قوم, بد کرداروں کی نسل, مکار اولاد جنہوں نے خداون کو ترک کیا. جب ہم خداون کو ترک کر دیتے ہیں, جب ہم مکاری کرتے ہیں, جب ہم خداون سے دور ہو جاتے ہیں, جب ہم اس کی آواز کو نہیں پہچانتے. اس لیے داؤد یہ کہتے ہیں کہ نہ ہو کوڑیاں خچرا وانگر تو, کہ کچھ بھی نہیں ہے سمجھ انہاں نو. جب ہم ایسے بیہیو کرتے ہیں تو خداون جو ہے وہ دکھی ہوتا ہے. اور یہ جو میں جب اس ان الفاظ کو پڑھ رہا تھا, تو میں کہتا کہ خداوند یسایا کے ذریعے, وہ جو نبی تھا, نبو تھا, موت پیس تھا خداوند کا, خداوند اس کے ذریعے کلام کر رہا ہے. اور خداوند کہتا ہے کہ انہوں نے مجھے ترک کر دیا, اسرائیل کے قدوس کو حقیر جانا,
और गुमराह व बरगश्ता हो गए, उसको हकीर जाना। वो जो कि क्रिएटर है, वो जो कि रिडीमर है, बरगश्ता हो गए, अपने राह से हट गए, फिर गए। Why God has chosen this nation? They have forgotten all these things. What was my purpose? क्यों खुदावन ने मुझे चुना है? बगावत करके खुदावन से दूर हो गए। खुदावन उनकी जो कंडीशन है वो बयान करता है, तमाम सर बीमार है और दिल बिल्कुल सुस्त है, तलवे से लेकर चांदी तक उसमें कहीं सेहत नहीं, फकत जख्म और चोट और सड़े हुए घाव ही है, जो न दबाए गए, ना बांधे गए, ना तेल से नरम किए गए। तमाम मुल्क उजाड़ पड़ा है और जो कंडीशन वहां पर बयान की गई, हालात बयान किए गए, तुम्हारी बस्तियां जल गई, परदेसी तुम्हारी जमीन को तुम्हारे सामने निगलते हैं, वो वीरान है, गोयस एजने भी लोगों ने उजाड़ा है और सियोन की बेटी छोड़ दी गई है। लेट्स कम टू दैट सिनेरियो ऑफ आवर नेशन। डजंट मैटर इफ वी आर अवे फ्रॉम पाकिस्तान और इंडिया, बट व्हाट्स गोइंग ऑन ओवर देयर। तीन बड़े गुनाह जो हम देखते हैं, खुदावन को देखकर दुखी होता है, मौजूदा बनी इसराइल, मौजूदा यरूशलम कलीसिया है। पहला जो गुनाह है वो है लीडर परस्ती का। खुदावन को छोड़कर इंसानों को पूजना शुरू कर दिया, उनको अपना लीडर बना लिया। पौलुस बड़ा दुखी होकर कहता है कि मैं तुमसे इल्तमास करता हूं, आई बिसीच यू, बड़ा अच्छा लफ्ज है, मैं मिन्नत करता हूं, मैं दरखास्त करता हूं, मैं इल्तमास करता हूं मेरे भाइयों कि तुम में ये लड़ाई झगड़े क्यों हो रहे हैं। यक रखो, एक ही ख्याल रखो। दिस इज यूनिटी इन डाइवर्सिटी। डजंट मैटर इफ देयर आर डिनोमिनेशंस, द डिफरेंट साइड ऑफ द पीपल हैव द डिफरेंट माइंडसेट। एक ही ख्याल रखो, दिस यूनिटी इन डाइवर्सिटी। क्या पालूस तुम्हारे लिए मसलूब हुआ? कोई कहता है पालूस का, कोई कहता है मैं पतरस का हूं, कहता कौन तुम्हारे लिए मसलूब हुआ? तुमने मसीह को बांट दिया। एवरी डे व्हेन आई एम हैविंग कॉल्स फ्रॉम पाकिस्तान, बिकॉज आई एम ओरिजिनली फ्रॉम पाकिस्तान, पीपल आर आर्गुइंग, पीपल आर रिक्वेस्टिंग, पादरी साहब यहां पर ये हो रहा है, चर्च के अंदर ये हो रहा है, डिविजन हो चुकी है, लोग लड़ रहे हैं पोजिशंस के लिए, अपनी हैसियत के लिए, रुपए पैसे के लिए, ग्रीडी, लालची, धोखेबाज, फरेबी, मकार। और ये हालत है आज कलीसिया की, चर्च की। और मैं बड़े दुख के साथ जब इन बातों को सुनता हूं तो मैं कहता हूं कि खुदावन कभी भी इन बातों से खुश नहीं होते, खुदावन छोड़ देता है। और आज जो हमारी बेटियों के साथ हो रहा है, जो हमारे बेटों के साथ हो रहा है, हम बड़े दुख के साथ बार बार तस्वीरें डाल रहे हैं, वीडियो डाल रहे हैं। तबीता गिल को उन्होंने ब्लैक फिल्म में अरेस्ट कर लिया, उस पर केस बन गया। जब भी कोई ऐसा वाक्य होता है जल्दी जल्दी से वीडियो डालो, खबरें शाया करो, प्रैक्टिकली कुछ नहीं करना, अमली तौर पर कुछ नहीं करना। हमारी जमीनों पर कब्जे हो रहे हैं क्योंकि वो हमारी बेटियों के साथ शादियां करते हैं और फिर उन जमीनों पर कब्जा कर लेते हैं। यू कैन सी व्हाट इज गोइंग ऑन इन द डिफरेंट सिटीज, इन द डिफरेंट विलेजेस, दे आर ट्राइंग टू हाईजैक ऑल दीज पोजेशंस। हमारी बेटियों को ह्यूमिलेट किया जा रहा है, उनकी इंसल्ट की जा रही है, उनको मारा जाता है, पीटा जाता है, हमारे बच्चों पे इल्जाम लगाए जाते हैं। क्यों? इसलिए कि तमाम जिस्म सुस है, लीडर परस्ती का गुनाह है, रस्म परस्ती का गुनाह है, हम रसूमात में पड़े हुए हैं। फला मिशन का बपतिस्मा ले लें, फला मिशन का बपतिस्मा ले लें, फला को अपना लीडर मान लें, रुपया पैसा खर्च किया जा रहा है, मुकदमेबाजी हो रही है,
बातें बड़े दुख की बातें हैं। एक शख्स जिसके पास साइकिल नहीं होती, जब वो बिशप बन जाता है वो जनाब गाड़ियां और रुपया पैसा और जनाब वहां पे कहते हैं कि हम जा रहे हैं मीटिंग के लिए, और वहां यहां पे जो मीटिंग्स होती हैं वो हमें पता है। अब्यूज किया जा रहा है फंड्स को, लोगों को। वो जो स्कूल जो पैराचर्च ऑर्गेनाइजेशन थी, हॉस्पिटल स्कूल जो बनाए गए चर्चेस के साथ, स्कूल इंस्टीट्यूशंस क्रिश्चियन बच्चों को दाखला नहीं देते, यदि आप फीस नहीं अफोर्ड कर सकते आप इतना डोनेशन दें। यार अगर 600 मुस्लिम बच्चा पढ़ रहा है, 6 बच्चे क्रिश्चियन पढ़ जाएंगे तो क्या मौत पड़ती है आपको? क्या फर्क पड़ता है? आप भी तो उन इंस्टीट्यूशन से पढ़कर यहां तक पहुंचे हैं। जब हम अपने बारे में नहीं सोचेंगे, जो चपड़ क्लास स्कूल से पढ़ेगा उसे चपड़ासी बनना, उसको थपड़ी बेचारी को पढ़ेंगे और क्या होगा? आप खुद फ्यूल दे रहे हैं, तेल डाल रहे हैं, आग को और तेज कर रहे हैं, झगड़ रहे हैं पोजीशंस के लिए। लुक व्हाट्स गोइंग ऑन इन द गुजरात सर्जिकल सेमिनरी, व्हाट्स गोइंग ऑन इन द कराची डायसिस, व्हाट्स गोइंग ऑन द सियालकोट डायसिस, ऑल द चर्चेस एवरीवेयर, द पीपल दोज हु आर सर्विंग इन द कम्युनिटी, उनके पास बेचारों के पास खाने के लिए नहीं है और लीडरशिप आन एंजॉय कर रहे हैं। एक पादरी साहब रिसेंटली, उनकी डेथ हुई है, आई डोंट वांट टू मेंशन हिज नेम, मेरे क्लास फेलो थे, उन्होंने मुझे कहा कि पादरी साहब मेरी जो बीवी है वो शुगर की पेशेंट है और मेरे पास इतने पैसे नहीं कि मैं उसकी दवाई ले लूं। ट्रेंड वेल इक्विप्ड सेमिनरियन जिसे मेरे साथ उसने स्टडी की, उसने बड़े दुख के साथ कहा कि पैसे से बेहतर मैं मर जाऊं कि मैं अपनी बीवी के लिए दवाई नहीं ले सकता। और पता नहीं उसके अल्फाज उसके मुंह से जो निकले, चंद दिनों बाद उसकी डेथ हो गई। और मिजरी ये है कि नोबडी वाज देयर फ्रॉम हिज ऑन चर्चेस, फ्रॉम हिज ऑन डिनोमिनेशन टू कंडक्ट द फ्यूनरल, उसका जनाजा करने के लिए उसका अपना भाई जो है उसने उसका दूसरे शहर से आया तो उसने जनाजा किया, किसी ने उसको पूछा नहीं। ये हालत है। अगर हम अपने मोहब्बत करने वालों से मोहब्बत करें, उनके बारे में फिक्र करें तो क्या ज्यादा करते हैं? अगर कोई अमीर आदमी मर जाए तो सब वहां पे जाते हैं अफसोस करने के लिए, और गरीब मर गया किसी ने पूछा नहीं। हमारे बच्चे, उनके पास फीसें नहीं है देने के लिए, खाने के लिए नहीं है, और हम हर दूसरे रोज कहते हैं जी मैं जा रहा हूं, मेरी मीटिंग है जी अमेरिका में, मेरी वहां पे इंग्लैंड में मीटिंग है जी। क्या मीटिंग है आपकी? बड़ा दुख होता है। खुदा उन कहता कि ये एक मकार नस्ल है, मुझे अफसोस है। खुदा उन कहता मुझे दुख है इन पे, ये बदकरदारी से लदी हुई कौम है, बदकरदारों की नस्ल है, मकार औलाद है जिन्होंने खुदा उन को तर्क कर दिया, इसराइल के कदूस को हकीर जाना। अजीजो, वी नीड टू बी प्रैक्टिकल इन दिस सिकनेस। व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट द सिकनेस, आई एम टॉकिंग अबाउट द स्पिरिचुअल इलनेस एंड सिकनेस। ये जो रूहानी आलूदगी है, हमने इससे बचना है। कैसे? खुदा उन पर भरोसा करें, खुदा उनसे दुआ करें। इसका एक और तरीका भी है। जब नहमिया को पता चला कि यरूशलम के फाटक जले हुए हैं, उसकी दीवारें टूटी हुई हैं, तो उसने खुदावन के जोर गिरियाजारी की, अपनी और अपनी कौम के गुनाहों का इकरार किया, तौबा की, खुदावन के लोगों के बिहा पर उसने इंटरसेड किया, शिफायत की कि खुदावन मैंने और मेरी कौम ने गुनाह किया है, खुदावन तू बहाल कर, मुझे ये तौफीक दे कि मैं उन दीवारों को दोबारा तामीर करूं, उन फाटकों को दोबारा जाकर तामीर करूं, बनाऊं उनको। आज
हम सबको अपने गुनाहों का इकरार करने की जरूरत है, इंफरादी तौर पर और इज्तमाई तौर पर। फिर बहाली होगी, फिर ही हम बहाल किए जाएंगे, रिस्टोर होंगे। अगर हम अपने गुनाहों का इकरार नहीं करेंगे, उनको तर्क नहीं करेंगे, इसी तरह हम सख्त दिली से जिंदगी बसर करेंगे, तो हम खुद अपनी कौम के बहुत बड़े मुजरम हैं। और याद रखें कि खुदावन किसी का तरफदार नहीं है। अगर हम गैर कौम वालों को ब्लेम देते हैं, तो अगर हम खुद ऐसा करेंगे तो खुदावन हमें जरूर इस बात के लिए सजा देगा। खुदावन किसी का तरफदार नहीं है। मत सोचें कि शायद मेरी कोई पोजीशन है। मैंने बड़े बड़े पहाड़ों को देखा गिरते हुए। मैंने जब मैं पाकिस्तान में, तो उसको मेरे गले में ये क्रॉस होती थी, तो एक बिशप साहब जो आज इस दुनिया में नहीं है, तो उन्होंने मेरी क्रॉस को ऐसे पकड़ा। मैं सियालकोट कन्वेंशन में था, वहां ग्राउंड में खड़े थे, तो उसने देखा तो कहता, अच्छा पित्तल दिए। मैंने कहा जी मेरी अपनी है। तो डॉक्टर आर्थर जेम्स वहां पे खड़े थे, उन्होंने मुझे की कह रहे। मैं कहा जी क्रॉस तो क्रॉस ही है, ये इन्होंने डायसिस की पहनी हुई है जिसमें सोना लगा हुआ है, हीरे लगे हुए हैं, मेरी अपनी क्रॉस है चाहे पीतल की है। हुआ क्या कि कुछ दिनों बाद उन बिशप साहब को मिसमैनेजमेंट की वजह से, रुपये पैसे के गबन की वजह से, उनको डिस्गॉन कर दिया गया। और मैं जब लाहौर गया, एनसीसीबी का ऑफिस में बैठा हुआ था मैं, सुबह सुबह का टाइम था, तो वहां मेरी उनसे मुलाकात हुई। उन्होंने चादर सी ली हुई, बुरा हाल, तो मैंने देखा, मैंने वो ये तो बिशप साहब है। तो खैर मेरी उनसे बातचीत हुई, तो उसको मेरे गले में क्रॉस थी, तो उन्होंने देखी। मैंने कहा जी वो किधर गई सोने की, मेरे पास अब भी है। मिटे नामियों के निशान कैसे कैसे, बड़े बड़े मिट गए, सिकंदर आजम जैसे, सादात जैसे, कजाफी जैसे, बड़े बड़े लोग चले गए, भुट्टो जैसे जो कहता मेरी कुर्सी बड़ी मजबूत है। डरें खुदावन से, उसका खौफ माने और अपनी कौम की फिक्र करें। ये जो रूहानी आलूदगी है, मैं एक बात हमेशा कहता हूं कि पौलुस ये कहता है कि तुम दुख सहना क्यों बर्दाश्त नहीं करते। क्लीसिया से खुदावन कहता है हम दूसरों को नुकसान देना चाहते हैं लेकिन अपना नुकसान बर्दाश्त करना नहीं चाहते। नहीं, मैं इस पोजीशन से ना हट जाऊं, मैं क्यों जाऊं जी, मैं क्यों, मैं, मेरी ये पोजीशन है जी, मैं नहीं छोड़ना चाहता। 5 साल 10 साल क्या यार, अभी वो कराची वाले जो हमारे बिशप साहब हैं 70+ हो गए हैं, वो कहते हैं जी मुझे और एक्सटेंशन दें। भी जो तूने 10 साल में नहीं किया, 5 साल में क्या करोगे यार। इसी तरह और दूसरे देख लें, ग्रीड, ग्रीड फॉर स्टेटस, ग्रीड फॉर मनी, कोई हम्बलनेस नहीं है, कोई लेगेसी नहीं है पीछे छोड़नी। ये है स्पिरिचुअल अपोल्यूशन जिसमें हम सब इन्वॉल्व हैं। हम कोरोना के बारे में बड़े फिक्रमंद हैं, लेकिन वो तो फिजिकल डेथ है, लेकिन जो रूहानी मौत हो रही है आलमगीर सतह पर, इसके लिए हम फिक्रमंद नहीं है। खुदा करे कि खुदावन हमें ये हिम्मत और ताकत दे, तौफीक दे कि हम इस रूहानी आलूदगी से बाहर आए। ये जो हमारे जहन आलूदा हो चुके हैं, ये जो हमारी सोच गंदी हो चुकी है, खुदावन इसको ठीक करे और हम अपनी कौम के लिए, अपने लोगों के लिए कुछ कर सकें। खुदावन आपको और मुझे ये तौफीक दे, हम सबको बरकत दे। आइए हम दुआ मांगे। खुदावन बुजुर्ग पाक खुदा, तेरा शुक्र करते हैं कि तुम्हें हिकमत और दानाई बख्शता है। ऐ प्यार खुदावन, हमें लीडर प्रस्ती के गुनाह से बाहर निकाल। खुदावन हमें सख्त दिली के गुनाह से बचा। हलीमी, फरोतनी और इनकसारी के रुदे। पर यीशु, तमाम तरह के घमंड को, तमाम तरह के लालच को दूर कर। और प्यार खुदा, ये जो रूहानी आलूदगी है, ये जो स्पिरिचुअल अपोल्यूशन है, तेरे लोग जिसमें खुदावन तबाह हो रहे हैं, मर रहे हैं, रूहानी बरगश्तगी है, खुदावन तू इसे दूर कर। तमाम चर्च लीडर्स के लिए,
तमाम सियासी रहनुमाओं के लिए खुदावंद तेरी बरकत चाहते हैं। प्यारे यीशु, तू हमारी तकसीरों को, हमारे गुनाहों को माफ फरमा। खुदा, मैं अपनी कौम के बेटों और बेटियों के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ जो तेरे नाम से सताए जाते हैं। और आज की सुबह हम उस बहन के लिए, तबीता गिल के लिए तेरी रिहाई चाहते हैं, तेरी मखलसी चाहते हैं। खुदा, तुझे उस चुंगल से निकाल, उसके बच्चों को बरकत, उसे बरकत दे, हिम्मत दे, ईमान की मजबूती ता फरमा। जैसे प्यार खुदा तूने आज से बीबी को रिहाई बख्शी, ऐसे हमारी उस बहन को भी रिहाई दे। प्यार खुदावन, हम जो खुदावन आराम और चैन की जिंदगी बसर कर रहे हैं, हमें शुक्रगुजारी की रूह दे। खुदावन, हम तमाम उन अदारों के लिए जहां पर खुदावन लड़ाई झगड़े हैं, खुदावन तमाम डायसिस के लिए, प्रेसिडेंट चर्च के लिए, गुजरात थियोलॉजिकल सेमिनरी के लिए, और आलमगीर सतह पर जो भी कलीसियाएं हैं उनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं। प्यारे खुदावन, मैं अपने चर्च के लिए, हेस्टन एशियन यूनाइटेड फ्रॉम चर्च के लिए, इस सारे लीडरशिप के लिए, खानदानों के लिए तेरे पाक रूह की मामूली चाहता हूँ। खुदा, तो हमारी खताओं को, कमजोरियों को, गुनाहों को, तकसीरों को माफ फरमा, हमारे खानदानों को बरकत दे। खुदा, तमाम डॉक्टर, नर्सिस के लिए, टीचर्स के लिए, पॉलिटिकल लीडर्स के लिए खुदा तेरी बरकत चाहते हैं। आज का तमाम दिन तू हमारे साथ होना, बड़ी बरकत देना, यीशु के बाबरकत नाम में, आमीन। खुदावन अपना चेहरा पजलवा कर फरमाए, खुदावन आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे, आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा। और हमारे खुदा मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शाकत आपसे लेकर हमेशा तक आपके साथ और दुनिया भर के मुकद्दसीन के साथ आपसे लेकर हमेशा हमेशा तक होती रहे, आमीन। थैंक यू जी। खुदा आपको बड़ी बरकत दे, अपना और अपने इर्द गिर्द के लोगों का, अपने अजीजों का ख्याल रखिएगा। किसी बड़ी खूबसूरत ये बात कही है, मेरे दिल की आवाज है, वक्त का ये कारवां यूं ही रवां दवां रहेगा, वक्त का ये कारवां यूं ही रवां दवां रहेगा, हम ना होंगे कोई हमसा होगा। गॉड ब्लेस यू, हैव ए ब्लेस्ड डे।